ये 1.25 किलो चिकन है और मैं इसको 3-4 पानी से अच्छी तरह से धो ली हूँ। और ये लेग पीस है। लेग पीस को मैं इस तरह काट लेती हूँ। ये लेग पीस है और लेग पीस को यहाँ रख के अच्छे से इसको 2-3 कट कर लें, जो कि इसमें मसाला सम जाए, अच्छी तरह से अंदर जाए। ठीक है, ये लेग पीस को इस तरह काटें, बस 2-3 कट लगा दें और ठीक है, इस तरह इसको कट पीस करें हाथ को बचाते हुए। ऐसे करने से मसाला इसमें अच्छे से मिल जाए। हाँ, ये प्याज है और प्याज को सब इसी में मिला देते हैं। करीब आधा किलो प्याज है, समझिए 6-7 पीस प्याज। ये जिंजर है, करीब 3 इंच का जिंजर है। अच्छा, ये जिंजर पेस्ट है ना? हाँ। अच्छा। और ये गार्लिक है, 2-3 गांठ गार्लिक है। हाँ हाँ। और इसको मैं आधा कुचल के ली हूँ। अच्छा। इसमें टेस्ट अच्छा आता है। और ये चिली है, करीब 6-7-8 पीस चिली है। अच्छा। मटन चिकन के अनुसार भी था। और ये 4-5 पीस चिली दी हूँ, उसको भी कुचल करके। और अपने टेस्ट के अनुसार, और जितने आपके पास चिकन है, स्पाइसी खाते हैं तो थोड़ा घटा बढ़ा सकते हैं। ठीक है। और नमक स्वाद अनुसार, अपने टेस्ट के अनुसार करीब मैं 2-3 चम्मच नमक दे रही हूँ। और ये हल्दी पाउडर, ये करीब 3 चम्मच हल्दी पाउडर है। यानी सरसों का तेल है, करीब 4-5 चम्मच तेल डालें, क्योंकि तेल आजकल खाना चाहते नहीं हैं, इसलिए थोड़ा कम ही डालें। फिर बाद में मैं मिला रही हूँ, इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दें। अब ये अच्छी तरह से मिल गया है और इसको करीब आधा घंटा पौने घंटे तक इसको मिला करके रख दें ढक करके, जो कि अच्छी तरह से सम जाए। और उसके बाद फिर ये तेल मेरा गरम हो गया है और गरम होने के बाद करीब 1 चम्मच जीरा, 5 लौंग, 4 इलायची, 2 दालचीनी, जावित्री और ये 8-10 पीस लहसुन ये डाल सकते हैं। और इसमें चिकन डाल देते हैं। गैस को मीडियम करते हुए इसको चला। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और जो बच्चे बाहर रहते हैं उनके लिए कोई परेशानी नहीं होगी। इसको सारा इसमें एक बार डाल दें। अब 10 मिनट हो गया है और देखिए हमारा चिकन तेल भी ऊपर आ गया है, चिकन भी हो गया है। और ये सबसे आसान तरीका है, जो बच्चे बाहर रहते हैं हॉस्टल में या बैचलर हैं उनके लिए एकदम आसान तरीका है। देखिए हमारा चिकन बिल्कुल हो गया है।
इसे आप रोटी, पराठे, चपाती या नान के साथ सर्व कर सकते हैं। देखिए हाँ, बहुत मस्त दिख रहा है। क्या ग्रेवी के साथ, ग्रेवी भी बिल्कुल कॉड हो गया है। हाँ, अब देखिए हमारा चिकन तैयार है और ये अच्छी तरह से घुल चुका है। ये देखिए, ये चिकन करी आप लोग को कैसा लगा